सीधा सवाल में मैं आपको एक अपनी जिंदगी के बारे में कुछ बताना चाहूंगा। वो दरअसल जब छात्र जीवन था मेरा, पहले मैं बोर्डिंग में था, फिर यूनिवर्सिटी में आया और यूनिवर्सिटी के बाद जब नौकरी लगी, पत्रकार बने, तो हाल थोड़ा सा फटे हाल था, जेब में पैसे होते नहीं थे और सरकारी बसों से मैंने खूब यात्रा की, खूब धक्के खाए, खास हरियाणा रोडवेज की बसों में। हरियाणा रोडवेज की बसों में अंदर एक पट्टी होती थी, यात्री अपने जान और सामान के लिए खुद जिम्मेदार है। भैया सरकार का कोई लेना देना नहीं, हरियाणा रोडवेज का कोई लेना देना नहीं, आप अपनी जान और सामान के लिए खुद जिम्मेदार हैं। यह लगभग 3 दशक पहले की बात हो गई और आज जब हम विश्व गुरु बनने की ताल ठोक रहे हैं, चौथी सबसे बड़ी हम अर्थव्यवस्था बन गए हैं, विश्व गुरु बनने का संकल्प ले लिया है, सबसे तेजी से हमारी विकास दर बढ़ रही है, आर्थिक विकास दर। ऐसे में एक बड़ी छोटी सी खबर आती है, बड़ा देश है ना भाई, 140 करोड़ लोगों का देश है। पिछले 27 दिनों में मध्य प्रदेश में 10 मासूम और राजस्थान में 3 मासूमों की मौत हो गई। अरे भाई, बच्चे मरते रहते हैं, बड़े बड़े देशों में ऐसी छोटी छोटी घटनाएं होती रहती हैं। ये 2 साल से भी कम उम्र थी इनकी, इन्होंने खांसी की दवा पी, उस दवा में दरअसल जहर था, पर कोई ये मानने को ही तैयार नहीं। मौत हुई, मध्य प्रदेश सरकार कहती है नहीं नहीं, दवाई में कोई गड़बड़ी नहीं, सुर में सुर मिलाती है राजस्थान की सरकार कि नहीं, ऑल इज वेल, सब चंगा सी, कोई दिक्कत नहीं। केंद्र सरकार भी कहती है। यहां सरकारों का खेल देखिए, 4 सरकारें, आप कहेंगे अभी तो 3 ही सरकार बताइए, चौथी कौन सी? चौथी सरकार तमिलनाडु। ये एक खांसी का जो सिरप, कफ सिरप जो दिया जा रहा था, वो बन रहा था तमिलनाडु में। तो कम से कम एक किसी ने, शख्स ने इतनी जहमत उठाई कि तमिलनाडु सरकार से पूछ लो भाई, वहां पे सैंपल चेक कर लें। चेक किया गया तो उसके अंदर एक पदार्थ जो 0.1% होना चाहिए, वो 48% था। पेंट में, सॉल्वेंट में जो चीज इस्तेमाल होती है जिससे बड़ा मीठा मीठा और गाढ़ा गाढ़ा हो जाता है, कफ सिरप, कि बच्चा आराम से पी ले, आधा जहर आधी दवाई। पर किसी को यह बात समझ में नहीं आई, कोई जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं। राजस्थान के स्वास्थ्य मंत्री, अभी पूरा परिचय मैं सबका देने वाला हूं, वो कह रहे हैं हम तो 10 सालों से, 15 सालों से पूरा चेक कर रहे हैं। 2-4 बार, 10 बार कोई दिक्कत आ गई तो बात का बतंगड़ क्यों बनाया जा रहा है? फिर उस पर से तुर्रा ये कि सरकार तो कह नहीं रही कि ये दवाई लो, तो आप ऐसी दवाई क्यों लेते हैं? तो भैया कर क्या रहे हो? एक वो शतुर्मुर्ग होता है ना, सरकारें शतुर्मुर्ग तो नहीं बन सकती ना, या गांधी जी के 3 बंदर तो नहीं बन सकते ना आप, कि ना बुरा देखेंगे, ना बुरा सुनेंगे, ना बुरा बोलेंगे। कंपनी की बड़ी है चिंता, भाड़ में जाए जनता, बच्चे मर जाएं, और मीडिया भी इसमें शामिल है। बरेली में क्या हंगामा हो रहा है, बुलडोजर चल रहा है, जबकि देश के मुख्य न्यायाधीश कह रहे हैं कि ये जज जूरी आप नहीं हो सकते, ये बिल्कुल गलत हो रहा है। पर वो तस्वीरें दिखाएंगे मीडिया वाले, हम लोग, बच्चे मर जाएं, मां बाप बिलखते रहें, भविष्य अंधकार में हो जाए, हम ना गुनहगार को पकड़ेंगे, सूली पर टांगना तो दूर की बात है, और जिम्मेदारी कोई लेगा नहीं। सरकारों का काम कोई जिम्मेदारी लेना थोड़ा होता है, और वो राजनाथ सिंह ठीक कह रहे हैं, एनडीए सरकार है, यहां पर कोई जिम्मेदारी लेकर इस्तीफा नहीं देता। ऐसे में आपकी राय क्या है? आपके सुझाव और आपके सवाल बेहद अहम मुद्दा है, मुझे लगता है ये बेहद अहम मुद्दा है। पिछले 27 दिनों में मध्य प्रदेश और राजस्थान में
13 मासूमों की मौत हो गई। बहुत छोटा सा आंकड़ा है, इतनी छोटी खबर है, कोई तवज्जो ही नहीं दे रहा। ये हमारे भविष्य के साथ, देश के भविष्य के साथ जो व्यवस्था है उसे कोई फर्क नहीं पड़ता। बच्चे मर जाएं, मौत कैसे हुई? 10 मध्य प्रदेश में ये खांसी की दवा ले रहे थे, उसमें दरअसल जहर था। खांसी की जो ये दवाई थी, इसके अंदर डाइइथिलीन ग्लाइकॉल मिला हुआ था। अब ये क्या है आप कहेंगे? कोल्ड्रिफ कफ सिरप था इसका नाम। ये बच्चों को दिया जा रहा था। मौतों की खबर आने लगी तो 1 अक्टूबर को, आज से 3 दिन पहले, सूबे के स्वास्थ्य मंत्री और उप मुख्यमंत्री भी हैं, राजेंद्र शुक्ल, वो कहते हैं बच्चों की मौत कफ सिरप के कारण नहीं हुई है, यह तय है। ये भगवान बन गए, जज बन गए सुप्रीम कोर्ट के, चीफ जस्टिस ने फैसला सुना दिया। ये तो कफ सिरप से नहीं हुई है, ये तय है। पता नहीं कहां जांच पड़ताल कराई, कौन सी लेबोरेटरी में, कौन सी प्रयोगशाला में ये दवाई भेजी। 4 अक्टूबर आज, अब ये कहते हैं कि हमने तमिलनाडु सरकार को कार्रवाई के लिए पत्र लिखा था। पहले तो ये तय कर दिया कि कफ सिरप से मौत नहीं हुई, पर चलो थोड़ी सी भगवान ने हल्की फुल्की जो अकल दी है उसका इस्तेमाल भी किया। तमिलनाडु में जहां पर वो प्लांट था, जहां पर ये दवाई बन रही थी, वहां सैंपल लेने के लिए कहा तमिलनाडु सरकार को। तो उस सिरप में 48.6% डाइइथिलीन ग्लाइकॉल मिला हुआ था, जो दरअसल 0.1% होना चाहिए, वो भी भारत में। बाकी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप के देशों में तो ये भी नहीं कर सकते, आप मिला ही नहीं सकते। क्यों नहीं मिला सकते? क्योंकि ये डाइइथिलीन ग्लाइकॉल ये औद्योगिक सॉल्वेंट होता है। और आसान भाषा में आपको बताऊं तो ये जो पेंट घर में आप लगाते हैं, स्याही, रंग, उसमें इस्तेमाल होता है। ये सिरप को पतला और मीठा कर देता है। वो जब मैं कॉलेज में था, वो फैंसी ड्रिल, जिसके पास जेब में ज्यादा पैसे नहीं होते थे, फैंसी ड्रिल पी लेता था, नशा हो जाता था उससे। ये जहर इसमें 48.6% मिला हुआ था। तो अब जिम्मेदार लोगों पर कार्रवाई की बात हो रही है। दिव्य ज्ञान दे रहे हैं राजेंद्र शुक्ल। अरे भाई, आप उप मुख्यमंत्री और स्वास्थ्य मंत्री किस नाम के हैं? आपकी कोई जिम्मेदारी नहीं है, जिम्मेदारी किसी और की। कोई छोटी मछली पकड़ लेंगे, किसी अधिकारी को टांग देंगे। खुद का बच्चा होता तो क्या करते राजेंद्र शुक्ल? पर इनसे भी बेहतर भूमिका तो निभा रहे हैं राजस्थान के स्वास्थ्य मंत्री गजेंद्र सिंह खिमसर। वहां भी 3 मौत हो गई हैं। इन्होंने 2 अक्टूबर को, आज से 2 दिन पहले, क्या कहा? जब तक प्रूफ ना हो दोष नहीं मान सकते। ये 3 मौतों से इसे प्रूफ नहीं मानते। 300-400 बच्चे मरे, 3000-4000 बच्चे मरे, तब ये अपनी कुंभकर्णीय निद्रा से जागेंगे। गजेंद्र सिंह मंत्री, जांच के लिए सैंपल भेजे गए, हमारा विभाग इससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकता। भाई कमाल हो, ऐसी सरकार। हम और कुछ नहीं कर सकते, सैंपल भेज दिए। 4 तारीख आज क्या कहते हैं? मौत दवा के इस्तेमाल से नहीं हुई, पहले भी जांच करवाई गई है। पहले भी जांच करवाई गई, इससे तो नहीं हुई। अब आप समझ रहे हैं क्रोनोलॉजी क्या बन रही है?
मध्य प्रदेश सरकार मान रही है दवाई के चलते मौत हुई, राजस्थान सरकार कह रही है दवाई के चलते नहीं हुई। इसमें भी एक खेल है, अब वो खेल समझने की जरूरत है। वो पहली दवाई का नाम तो मैंने आपको बता दिया, कोल्ड्रिफ कफ सिरप, ये मध्य प्रदेश में बांटा जा रहा था। इसमें तो जी डाइथिलीन ग्लाइकॉल मिला हुआ था। राजस्थान में जो दवाई जिसके चलते इन मौतों को मौत का जिम्मेदार माना जा रहा है, उसका नाम है डेक्स्ट्रोमिथॉर्फन। कीजिए, इसके तो कोई हमारे पास प्रूफ ही नहीं है। अब प्रूफ देने के चक्कर में आप समझिए खेल बहुत ही दिलचस्प। स्वास्थ्य मंत्री ने जैसे ही क्लीन चिट दी तो भरतपुर से एक मौत की खबर आई, तो वहां पर जो सरकारी डॉक्टर थे, डॉक्टर ताराचंद ने सिरप को अप्रूव करने के लिए, ये सुनिएगा बात, वो सिरप खुद पी लिया कि देखो कुछ नहीं है। वो अनिल कपूर की एक फिल्म थी ना, उसमें जहर था पर वो पी लेता है, फिर उसको निकलवा लेता है, जो भी मेरी जंग या क्या फिल्म का नाम था। फिल्मी सीन कर रहे थे, बीमार पड़ गए डॉक्टर बीमार पड़ गए। मंत्री कह रहे हैं इससे बच्चों की मौत नहीं हुई। वो 2 साल के बच्चे, उनके साथ क्या होता, जिम्मेदारी नहीं लेनी। और इसमें ऊपर से सुर्रा क्या, सिरप के 6 सैंपल लिए गए, सभी स्टैंडर्ड क्वालिटी के पाए गए। सिरप के 1,35,000 डोज वितरित किए गए, कहीं कोई शिकायत नहीं। 2012 से अब तक 10,119 सैंपल लिए गए, सिर्फ 42 फेल। मंत्री जी बड़ी चिंता जाहिर कर रहे हैं कंपनी को लेकर। दवा सप्लाई करती है, बड़ा ठेका है, राजस्थान में इसी कंपनी की दवाई बेची जाती है, सरकारी अस्पतालों में इस्तेमाल होती है। क्या गजब चिंता है। बच्चों के लिए एक घड़ियाली आंसू तक नहीं बहाने को तैयार। अब क्या हो रहा है, केंद्र सरकार ने अब कुछ एडवाइजरी जारी की है। एडवाइजरी, 2 साल से कम उम्र के बच्चों को कफ सिरप बिल्कुल ना दें। 5 साल से कम उम्र के बच्चों को कफ सिरप देने से बचें। कफ सिरप देने से पहले डॉक्टर की सलाह लें। बच्चों को पर्याप्त मात्रा में गर्म पानी पिलाएं और भाप दें। डॉक्टर सिरप देने की जगह पहले घरेलू इलाज बताएं। और एक वो जो कवर अप एक्सरसाइज होती है, 6 राज्यों में 19 कंपनियों के प्लांट पर अब निरीक्षण शुरू किया है। कहने को निरीक्षण भी हो रहा है। अब ये निरीक्षण क्या बताएगा, निरीक्षण तो सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन CDSCO जो है सरकारी संस्था कह रही है हमने तो 6 नमूने लिए, डाइथिलीन ग्लाइकॉल मिला ही नहीं उसमें। और मध्य प्रदेश फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन 13 नमूने लिए, इनमें 3 में DEG यानी कि डाइथिलीन ग्लाइकॉल या इथिलीन ग्लाइकॉल नहीं मिला। 13 में से 3 में नहीं मिला, 10 में क्या मिला नहीं बताएंगे, पूरा रायता फैलाएंगे। आपको यह समझ नहीं आएगा जिम्मेदारी किसकी है। जबकि इस सारे घालमेल से हटेंगे तो भाई स्वास्थ्य मंत्री की जिम्मेदारी है, यह राजेंद्र शुक्ल की जिम्मेदारी है, यह गजेंद्र खिमवार की जिम्मेदारी है। और केंद्र सरकार की स्वास्थ्य मंत्री कौन है, बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा, उनकी क्या कोई जिम्मेदारी नहीं है? यह बात आई गई हो जाएगी। ऐसे में आज का सीधा सवाल, 13 मासूमों ने जान गंवाई, सरकार को शर्म नहीं आई? और मंत्री को कंपनी की चिंता, भाड़ में जाए जनता। ABP न्यूज आपको रखे आगे।